चैनल। आज मैं आपके लिए जो रेमेडी लेके आई हूँ उसमें मैं आपको बताऊंगी कि कोल्ड कफ का इलाज किस तरह किया जाता है। मेरी वीडियो देखने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन मस्ट प्रेस करें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुँच सकें। अब हम चलते हैं आज की हमारी रेमेडी की तरफ। इस रेमेडी में जो इंग्रेडिएंट्स हमें चाहिए उसमें शामिल हैं शहद, काली मिर्च और अदरक का रस। अब मैं आपको बताऊंगी कि ये हमने किस तरह इस्तेमाल करनी है। अब हमने इन तीनों चीज़ों को मिक्स करना है। सबसे पहले हम लेंगे अदरक का पानी, ये हम डालेंगे 1 टेबल स्पून। इसी में हम ऐड करते हैं 1 टेबल स्पून शहद, और इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा ब्लैक पेपर। अब हम इन तीनों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। खांसी के लिए ये हमारा नुस्खा तैयार है। अब हमने ये लेना किस तरह है, आप ये डेली रात को सोने से पहले और खाने के बाद 1 चम्मच ले लें और उसके ऊपर से आपने पानी इस्तेमाल नहीं करना। ये लेने के बाद आप सो जाएं और सुबह भी आपने ये नाश्ते के बाद 1 चम्मच ले लेनी है। आप देखेंगे कि इसका रिज़ल्ट 2 दिन में ही आपको पता लग जाएगा। इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा है और ये बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी है। काइंडली इसे ज़रूर ट्राई करें और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर मस्ट करें। थैंक यू। अपना बहुत ख्याल रखिएगा और दुआओं में हमें भी याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।